फ्रेंड्स, आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 47 है, 47वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं ब्लेंडिंग साउंड ऑफ लेटर्स एस पी, एस एम एंड एस एन के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। सबसे पहले हम देखते हैं साउंड एस पी के फोनिक साउंड के बारे में। एस का साउंड होगा, एस का फोनिक साउंड है स एंड पी का फोनिक साउंड होगा प। कंबाइन करेंगे, ब्लेंड क्या होगा इसका, एस पी। हिंदी में हम कहेंगे इसे स्प। क्या कहेंगे, स्प, स्प। एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है एस पी ओ टी। एस पी का साउंड मैंने अभी बताया आपको, स्प, एंड ओ टी ऑट, स्प ऑट, स्पॉट, स्पॉट। सेकेंड है हमारा एस पी आई एन, स्प इन, स्पिन, स्पिन। थर्ड है एस पी स्प ए सी ई, स्प इज स्पेस, स्प इज स्पेस। अगला है एस पी ओ आर टी, स्प ओर्ट, स्पोर्ट, स्पोर्ट। अगला है एस पी ए एन, एस पी ए एन, स्प एन, स्पैन, स्पैन, स्पैन। अगला है एस पी ए एम, स्प एम, स्पैम, स्पैम, स्पैन एंड स्पैम। अगला है स्प ईक, आई सी के इक, स्प इक, स्पीक, स्पीक, स्प इक, स्पीक। अगला है एस पी डबल ओ एम, स्प ऊन, सॉरी स्प ऊन, स्पून, डबल ओ एन है, स्प ऊन, स्पून, स्पून। आखिरी है लास्ट हमारा स्प आर ए वाई रे, स्प्रे, स्प्रे। फर्स्ट हमारा है स्प ऑट, स्पॉट। सेकेंड है स्प इन, स्पिन। थर्ड है स्प इज स्पेस। फोर्थ है स्प ऑट, स्पोर्ट। अगला है स्प एन, स्पैन, स्प एम, स्पैम, एंड स्प ईक, स्पीक, स्पीक। सेकेंड लास्ट है स्प ऊन, स्पून, एंड लास्ट वन इज स्प रे, स्प्रे, स्प्रे। अगला साउंड देखते हैं एस एम। एस का साउंड होगा स, एम का होगा म, एंड इसको मिलाएंगे तो ब्लेंड होगा स्म। क्या होगा, स्म, स्म। तो एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है स्म ओक, स्म ओक, स्मोक। एंड सेकेंड है स्म ऑल, स्मॉल, स्म ओ के ई, स्मोक, स्म ऑल, स्मॉल, स्मॉल। थर्ड है स्म एल, स्मेल, एंड फोर्थ है स्म आर्ट, स्मार्ट, स्म आर्ट, स्मार्ट। एंड अगला है स्म आइल, स्माइल, स्म आइल, स्माइल। एंड सेकेंड लास्ट है स्म ऊथ, स्मूथ, स्मूथ, स्म ऊथ, स्मूथ, smooth. And last one is sm ash, smash, smash, sm a s h, smash। एक बार फिर देखते हैं। स्म ओक, स्मोक, स्म ऑल, स्मॉल, स्म एल, स्मेल, एंड स्म आर्ट, स्मार्ट, स्म आइल, स्माइल। सेकेंड लास्ट स्म ऊथ, स्मूथ, एंड स्म एश, स्मैश। आखिरी हमारा साउंड है एस एन। एस का साउंड होगा स एंड एन का साउंड होगा न। कंबाइन होगा, ब्लैंड बनेगा एस एन, स्न, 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 स्न। एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है स्न एक स्नेक, स्न एक स्नेक, एस एन स्न, ए के ई एक,
एक, स्नेक, स्नेक। सेकेंड एग्जाम्पल है स्नेल, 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 स्नेल। थर्ड एग्जाम्पल है स्नैप, स्नैप, स्नैपी, ऐप। एपी हमने साउंड पहले भी सीखा है। एपी के साउंड के बारे में अगर आपको जानना है कि इस साउंड के बारे में, तो आप पिछले लेसन्स में जाकर आप इसे देख सकते हैं। स्नैप, स्नैप एंड स्नैग, एजी, एग, स्नैग, स्नैग। अगला है स्न, ACK। यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूज़न होगा आपको। स्न, ACK, स्नैक, स्नैक। देखिए दो साउंड यहाँ पर है, SNAKE, ये था आपका स्नैक, और अगला साउंड आपका है ये स्नैक। थोड़ा फ़र्क है, ये स्नैक मतलब होता है सांप, और ये स्नैक होता है ये हमारा नाश्ता, जो हम करते हैं, नाश्ता करते हैं उसे हम कहते हैं स्नैक, और ये स्नैक सांप। अब इसमें फ़र्क कैसे करेंगे आप, यहाँ देखिए इसके एंड में ई है, और मैंने आपको ई साउंड के बारे में अच्छी तरह से सिखाया है पिछले लेसन में। आप वहाँ पर जाकर एक बार चेक कर सकते हैं अगर आप नए हैं तो। फ्रेंड्स, SNAK अगर एंड में ई होता है तो हम उसके पहले ए के साउंड को ई के साउंड की तरफ प्रोनाउंस करते हैं। जैसे कि ई का साउंड ए होता है तो ये स्नैक होगा, ए के ई एक, ए के ई एक साउंड है तो स्नैक। और यहाँ पर ACK स्न, एक, स्नैक, ये एग, स्नैक। अगला है SNOW, SN का साउंड होगा स्नो, OWO, स्नो, स्नो, स्नो। लास्ट हमारा है SNOB, स्नॉब, स्नॉब, OB, ऑब। फर्स्ट है स्न, एक, स्नेक, सेकेंड स्नेल, स्नेल, थर्ड स्नैप, स्नैप, स्नैग, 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 स्नैक, स्नैक, स्नेक, स्नैग, स्नैक, और स्नो, स्नो एंड स्नॉब, स्नॉब। ये हमने एग्जाम्पल कंप्लीट कर लिया है। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है स्मार्ट एंड स्पोर्ट, स्मार्ट एंड sport. He is smart in sport. He is smart in sport. Second example है snake and snow, snake and snow. A snake in a snow, a snake in a snow. Third example है snag and snap, snag and snap. तो there is snag in snap, there is snag in snap. फोर्थ एग्जाम्पल है snob, snob, spick and span, snob, spick and span. Snob is spick and span. फिफ्थ एग्जाम्पल है smash the snacks with spoon. स्नैक्स, स्नैक नहीं कहेंगे, स्नैक्स, नाश्ता वाला। स्मैश द स्नैक्स विथ स्पून। एंड आखिरी सिक्स एग्जाम्पल स्प्रे, स्मोक, स्मॉल एंड स्पेस। स्प्रे, स्मोक, स्मॉल एंड स्पेस। तो स्प्रे द स्मोक इन स्मॉल स्पेस, स्प्रे द स्मोक इन स्मॉल स्पेस। तो फ्रेंड्स, हमने देख लिया है, कंप्लीट कर लिया है पूरा लेसन आज का। आप भी प्रैक्टिस करते रहिए, जिस तरह से मैंने यहाँ पर रीडिंग की है आप भी मेरे साथ साथ रीडिंग किया करिए, और आपको प्रैक्टिस होती रहेगी और आपकी रीडिंग इम्प्रूव होती रहेगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। थैंक यू वेरी मच।